الرحمن الرحيم. أعوذ بالله العلي العظيم. الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله الذي يؤمن الخائفين ويهدي الصالحين ويضع المستكبرين ويمنعهم القوم ويستخلف الغابرين والصلاة والسلام على رسول الكفلين رب المشرقين والمغربين يبدل الحسين نبينا سيدنا ابي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما في ظل الذين يباعون بتراب قدم الفداء ولوح الله على دارهم اجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان المسلم مصباح الهدى والسفينه النجاه. سلام عليكم. سید الشہداء شب جمعہ بھی ہے اور ہمارے مذہب کے بھی شب جمعہ ہے. جمعہ اور ہفتہ دو اور راتیں رہ گئی ہیں. بہرحال بڑا سخت ہے اور بہت تیزی سے یہ ایام گزر گئے. خود مجھے بھی احساس نہیں ہوا کہ اتنی تیزی سے ہم عاشورہ کی طرف بڑھ رہے ہیں. بہرحال حالات آپ کے سامنے ہیں, تو بارش اور یہ ساری چیزیں اور کوئی عام دن ہوتے تو آدمی کہتا کہ چلے مجلس کینسل کر دے آدمی پھر ہو جائے گی, لیکن جو ہے وہ مجھے خوف اس کا تھا کہ توفیق سلب نہ ہو جائے گا. اور بہرحال لڑکوں نے جوانوں نے بہت محنت کی, پانی میں اپنے آپ کو بھیگتے ہوئے پہنچ ہی گئے کسی طریقے سے. باقی خدا نے مدد کی اور جس کی مجلس کرنے آئے تھے وہ خود مدد کرتے ہیں پہنچ گئے. یقیناً سخت ہے, بہرحال آپ کے سامنے ہے سڑکوں کی حالتیں, روڈ, پانی, جس طرح بہرحال یہاں بھی لوگ صبح شام سے لگے ہوئے, لیکن بہرحال آپ بھی پہنچ گئے ہیں. انشاءاللہ خدا اس کو قبول کرے. ہماری بھی کوشش تھی کہ کس طریقے سے پہنچ جائیں, کم از کم مجلس ہو جائے, اور کیونکہ جہاں آپ کو سننی ہے وہاں لوگ دنیا میں بھی سن رہے ہیں, وہ محروم نہ رہ جائیں مجلس سے. لیکن بہرحال مولا کی مجلسیں ہیں اور یہی ایک آسرا ہے زندگی کا کہ جو اس دنیا میں بھی کامیاب کرتا ہے اور آگے کی طرف بھی ہمیں کامیاب کرے گا. صلی اللہ علیہ وسلم. ویسے بھی شب جمعہ اور ارواحیں جو ہے وہ مرحومین کی وہ ہر گھر میں اپنے جاننے والوں کے یہاں تشریف لاتی ہیں اور جمعے تک جو ہے وہ ہوتی ہیں اور منتظر رہتی ہیں کہ شاید کوئی ان کے لیے فاتحہ, کوئی ان کے لیے کوئی نیک کام انجام دے گا. اور ہمیں احساس اس لیے نہیں ہوتا کیونکہ ہم انہیں دیکھ نہیں رہے ہوتے, ہمیں نظر نہیں آتا کہ اس عالم میں مشکلات کیا ہیں, اس عالم میں کون سی ایسی چیز ہے جو انسان کو نجات دے دیتی ہے. لیکن بہرحال اور ارواح کی نگاہیں ان کے بچوں, ان کی اولاد, ان کے گھر والوں کے اوپر ہوتی ہیں. ویسے تو ہم کوئی فزیکل چیز تو ان کو بھیج ہی نہیں سکتے کہ ہم کچھ دیں اور وہ لے جائیں,
लेकिन वहां उनको कुछ और चाहिए होता है कि जो हम उनको दे सकते हैं, यानी इस आलम में मादा से उस आलम में कोई चीज पहुंचाना आसान नहीं है जाने वाले, और ना उस आलम से, बहुत कम ऐसे वाकयात हैं कि जो उस आलम से किसी ने कोई चीज दे दी हो। यानी एक शहीद की वालदा थी और माय मोहर्रम के दिन थे, और वो जो है वो उस मस्जिद में इमाम बारगाह में जहाँ मजालिस होती थी वहाँ पर रोज़े आशूरा न्याज की जो बर्तन है वो धोया करती थी, तकसीम किया करती थी। मुहर्रम से कुछ दिन पहले उनका हादसा हुआ, उनके पाँव में चोट आई, तो वो अपने घर पे बेचारी बैठ गई, लेट गई, जा नहीं सकती थी। रोज़े आशूरा से पहले उन्होंने बड़ा तवस्सुल किया कि मुझे शिफा दे दे, बहरहाल कल मुहर्रम आशूरा का दिन है, मुझे ये नौकरी करनी है, मैं नहीं कर पाई तो कैसा होगा। तो कहती है मैंने तवस्सुल किया और सुबह फजर हुई, देखा मुझे कुछ नहीं हुआ, फिर मेरी थोड़ी देर आंख लगी, फिर मैंने देखा कि शायद जो है वो मैं ठीक हूँ, लेकिन नहीं हुई तो मेरा दिल बड़ा टूटा, फिर मेरी आंख लग गई, मैंने देखा ख्वाब में कि वही इमाम बारगाह है और वहां से बाहर जुलूस आ रहा है, जैसे मातमी दस्ता आ रहा है, और दस्ता किसका है, सारे शहीदों का है, सारे शहीद जो है वो मातम करते हुए आ रहे हैं, और फिर अंदर आ गए, फिर मैंने देखा कि मेरा बेटा भी साथ है, शहीद हो चुका है, वो भी आया है और वो मातम कर रहे हैं, गिरिया कर रहे हैं। बाद में शहीद जब जाने लगे तो मेरे बेटे ने कहा मेरी वालदा है, मैं जरा उनसे मिल के आ जाऊं। वो कह रहे अंदर आया, उसने कहा माँ क्या हुआ, पाँव में दर्द है, पाँव में तकलीफ है। तो कहा भाई कोई मसला नहीं, आप खड़ी हो, कह रहे मुझे दर्द है। तो उसने एक शॉल पहनी हुई थी, एक गर्दन में एक सब्ज रंग की शॉल थी, उसने वो उतारी, कहा ये मुझे, मैं मौला के पास से आ रहा हूँ, यानी मैं करबला से आ रहा हूँ, कि मुझे मौला ने दी थी, कहा अपनी वालदा के पाँव पे बांध दी, कहा आप ठीक हैं, आप उठ जाइएगा। कहता ये वो, मैं उठी, मेरी आँख खुली तो मैंने देखा मेरी टांग पे वो शॉल बंधी हुई थी। यानी उस आलम से, आसान नहीं है आजला ने मोहतरम, उस आलम से चीज आ गई, कहा मैं उठी, मैं ठीक थी, मैं गई, लोग परेशान हुए कि आप तो चल नहीं सकती थी, आप कहाँ से आ गई। तो कह रहे बहरहाल मैं नहीं बताना चाहती थी, लेकिन बात पता चल गई, यहाँ तक कि उस टाइम आयतुल्लाह सैयद साफी गुलबायगानी होते थे उनको पता चली, तो उन्होंने उस कपड़े में से एक टुकड़ा मंगवाया अपने लिए, ये दे दे। ये आसान नहीं है कि उस आलम से कोई चीज इस आलम के अंदर तशरीफ लेकर आए। बस जाने वक्त इसी तरह हम भी इस आलम से, उस आलम में जो लोग चले गए उनको कुछ दे सकते हैं, उनको क्या चाहिए हमसे। अब आप कोई भी नेक काम करें, अगर आपकी नीयत उनको सवाब पहुंचाना हो तो ये पहुंच जाता है। आयतुल्लाह शहीद दस्ते गैब की आपकी सलवात उनके दर्जात में इजाफा करना आयतुल्लाह शहीद दस्ते गैब फरमाते हैं अपनी किताब जो दास्तान आई है शगिफ्त अंगेज है, उसमें एक आलम दीन से वाकये को बयान करते हैं। वो आलम दीन के जो वालिद थे वो भी आलम दीन थे, और उनका इंतकाल हो गया तो वो अपने बेटे के ख्वाब में आए, और उन्होंने जब बेटे ने अपने वालिद को देखा तो पूछा कि उधर मामला क्या है, यानी आलम बरज़ख में क्या मामला है, ये जो हम अज़ाब जो लोगों को बरज़ख में होता है ये कैसे होता है। तो कहा कि मैं उस आलम को एक्सप्लेन तो नहीं कर सकता लेकिन मिसाल दे सकता हूँ। तो मिसाल के तौर पर एक आदमी पहाड़ों के दरमियान में हो और भेड़िए उसके पीछे लग जाए, फरार ना कर सकता हो, आलम बरज़ख में अज़ाब ऐसा है, यहाँ तो इंसान फरार कर जाएगा कहीं ना कहीं बच जाए, वहां फरार नहीं है। कहा ये जो फिर हम हदिया नजर देते हैं, फातिहा पढ़ते हैं, ये इस तरह की जो भी चीजें हैं ये कैसे पहुंचती है। तो कहा ये भी मैं एग्जाम्पल दे सकता हूँ,
क्या कि जैसे एक शख्स बंद कमरे में हो और शदीद गर्मी हो और धुआं हो, सांस लेने की जगह ना हो, जब तुम कोई चीज भेजते हो इस तरह की, तो जैसे खिड़की खुल जाए और ताजा हवा का झोंका आए, तो आप अपने और मेरे मनोमीन के लिए सलावत भेज रहे हैं। यकीनन ये उस आलम में उनके लिए ताजा हवा का झोंका गया होगा। यानी ये वो तरीका है कि जो हम उनको दे सकते हैं, लेकिन बाद का इंसान जिंदगी में इतना मसरूफ है कि अपने वालिदैन के लिए फातिहा भी नहीं पढ़ता, काफिल हो जाता है कुरान की तिलावत करना, फातिहा देना, एक रोटी, एक पानी, एक दूध के गिलास पे नजर दे देना किसी गरीब को देते हुए, हत्ता जो आप अपना सदका निकालते हैं रोज, अगर आप उसमें अपने मरहूम की नियत कर लें तो वो सदका हर रोज नूर बन के उनकी कब्र में जाता है। कितना आसान काम है, कितना आसान है। सुबह आप कुछ करेंगे तो कोई आपके जाने के बाद भी करेगा। जब मैं कुछ नहीं करूंगा अपने वालदैन के लिए, अपने अबाउजदाद के लिए, अपने दोस्त जो भी मेरे हमसाए रिश्तेदार, अगर मैं कुछ नहीं पहुंचाऊंगा तो आप समझते हैं कि आपके जाने के बाद भी कोई कुछ पहुंचाएगा। तो ये हम कुछ करें ताकि हमें बताओ कि आने में, मैंने ऐसे ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है, अल्लाह उनके वालदैन ने इतनी मेहनत की, इतना बनाया, चले गए, लेकिन पीछे औलाद को तौफीक ही नहीं है, औलाद को तौफीक नहीं है, खतरा है ये। इंसान इसलिए माल अपना इतना ना जमा करे कि आगे औलाद अगर उसको सही इस्तेमाल ना करे तो वो भी सवाल बंदे से ही किया जाएगा कि तुमने ये क्या जमा किया था। तो साथ साथ में जहां माल सही खर्च करना है, वहां औलाद की तरबियत भी बहुत जरूरी है। इसलिए बच्चों के जरिए से सदका दिया करें, बच्चों को आदत डालें कि बेटा सदके के बॉक्स में डालो या किसी की मदद कर दो। क्यों? इसका हाथ अगर अभी से देने वाला होगा तो ये सारी जिंदगी देता रहेगा। लेकिन अगर हम इसको नहीं दें और खुद भी नहीं दें, जाने मोहतरम, तो ये तरबियत के नुकात है जो अहले बैत अलैहि सलातु सलाम ने हमें सिखाए हैं। यानी आप देखें इस घर को ये कैसे दे रहा है, ये हर वक्त देता है, कोई इनके घर से खाली आज तक गया ही नहीं है। शख्स इमाम हसन मुस्तफा अलैहि सलातो सलाम इमाम की खिदमत में आता है और कहता नहीं है, इमाम के बराबर में बैठकर रेत पर लिखता है कि मेरे पास कुछ भी नहीं बचा, सिर्फ इज्जत बची है, लेकिन उसका खरीदार आपको देख रहा हूं, मैं मकरूज हूं, मेरा कर्जा। इमाम ने बुलाया खादिम को, उसको दिया जो कुछ था, तो फिर इमाम ने उसे कहा कि अपनी इज्जत को किसी को बेचना नहीं देता। तो ये अहले बैत हैं ज़ादे मोहतरम। कि वो वाकया, मशहूर वाकया, ये साहिल आता है मस्जिद नबवी और सवाल करता है, क्या सवाल करता है, मैं मुसाफिर हूँ, मुझे खाना चाहिए, मुझे लिबास चाहिए, मुझे ज्यादा सफर चाहिए, वो तीन चीजें चाहिए मुझे। मतलब अब रसूल की खिदमत में मस्जिद में रहता, रसूल कहते हैं अभी कहाँ कहाँ, एक घर है वहां चले जाओ। किसके घर भेजते हैं? अपनी बेटी के घर भेजते हैं। वहां जाता है, कहा मुझे रसूल ने भेजा है, ये सवाल करता है। बीबी एक कपड़ा होता है उनके पास, वो देती है, तो कहता है मेरा ऐसे मामला पूरा नहीं होगा। बीबी अपने गले का जो गुलबंद, जो एक हार होता है, वो दे देती है। वो ये देता है, दोबारा मस्जिद आता है, कहा कि ये मुझे मिला है। तो रसूल खुदा फरमाते हैं कि अगर है कोई इसको खरीद दे ताकि इसकी जरूरत पूरी हो जाए। सहाफी जो है वो मतलब हजरत अब्बार या हजरत अबू ज़र जो है वो बुलंद होते हैं और कहते हैं कि अगर इजाजत दें तो मैं खरीद लूँ। कहाँ खरीद लो, तो वो तो कहता है मुझे तो इतनी ही चाहिए जो मेरे ये खाना मिल जाए, लिबास मिल जाए, जबर उसको दे देते हैं, वो पूरा हो जाता है। फिर ये सहाफी अपने गुलाम को वो हार देते हैं और रसूल की खिदमत में भेजते हैं, कहा कि वापस हार जो है वो रसूल को दे दीजिए। और गुलाम को कहा कि आप भी रसूल की मैं खिदमत में देता हूँ। अब
गुलाम भी आता है रसूल खुदा को हार लेकर आता है, तो कहते हैं ये मेरा नहीं, ये मेरी बेटी का नहीं, जाओ उसको वापस दे दो। अब वो पहुंचता वो हार वापस सैयदा की खिदमत में पहुंचा देता है, और कहते गुलाम कहता है मैं क्या करूँ, कहा तुम आजाद हो। तो वो गुलाम जो है वो कहता है कि अजीब हार है, अजीब हार है, भूखे को खाना खिला दिया, बेलिबास को लिबास दे दिया, मुसाफिर को ज्यादा सफर दे दी, गुलाम को आजाद करा दिया और हार अपनी जगह पे वापस आ गया। ये जो देना है ये सबसे बड़ा कर्ज कायनात का यही है जो दे रहा और आज तक दे रहा है। यदि आप आज भी इनके दर से मांगे ये खाली किसी को नहीं जान देते, वो मसलियतें जरूर है देर सवेर की, लेकिन खाली कोई नहीं जाता, और इन्हीं के सदके में ही कायनात चल रही है। अब ये तो इंसान की अपनी नसीब है कि इनको ना पहचान, अपनी तकदीर है कि इस घर को ना पहचान। इसलिए जाने वाला हमारे लिए कुरान भी जब घरों की बात कर रहा है, घरों की तारीफ करता है कुरान कि ऐसे घर हैं कि जो अल्लाह की राह में देते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं, इबादत, हमारे लिए यही घर रोल मॉडल है। मैंने आपकी खिदमत में शुरू में अर्ज किया था कि परवरदिगार कहता है कि ऐसे घर है कि जिसमें जिक्र होता है, जिसमें जिक्र जो है वो रफअत यानी बुलंद करता है, तो अंबिया के घर है। तो रसूल खुदा से पूछा ये घर, तो ये सबसे अफजल घर है, यानी ये वो घर है कि जो है तो मदीना में ऊंचा बनी हाशिम का घर है, शायद मट्टी की कच्ची दीवारों का घर है, लेकिन इस घर ने क्या दिया कायनात को, ये घर क्या दे रहा है, एक अली इब्न अबी तालिब, एक हसन, एक हुसैन, एक ज़ैनब, ये सैयदा का घर है जो पूरी इस्लाम को नहीं पूरी कायनात को चलाने की शख्सियतें दे रहा है। ये कैसा घर है, और यही घर नहीं समझ पाए लोग, उनके अपने नसीब हैं, लेकिन बहरहाल जो समझ पाए हैं उन्हें अपने वजूद को इन घरों पे कुर्बान करना है। यदि यही बात की तो जाने मतलब बहरहाल शब जुमा है, क्योंकि शब जुमा था तो मैंने गुफ्तगू थोड़ी सी जो है वो आगे बरज़ख की तरफ वो तो बच्चे कर ली कि हम गाफिल ना रहें, क्योंकि बहरहाल हमने भी मरना है यकीनन। हम यानी कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि मुझे मरना नहीं है मैं रह जाऊँ, नहीं, और अपनी कब्र अपने जाने से पहले रोशन करें। कब्र में यूपीएस काम नहीं आएगा, मोबाइल की टॉर्च काम नहीं आएगी, कुछ नहीं आएगा। कब्र को रोशन करना है बहुत सारे अमल हदीस तौलानी है, मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं वो बयान करूं। कब्र पे जाने से पहले बहुत सारे ऐसे अमल हैं जो कब्र को रोशन करते हैं, उनकी तरफ मुतवज्जे हो। यानी आपने एक जान अभी जैसे रोड पे पानी है, आप जा रहे हैं, आपको पहुंचेंगे कैसे, सख्ती है, परेशानी, यहाँ से नहीं जाओ, वहां से जाओ, यहाँ से जाओ, फिर भी पहुंच ही जाएंगे इंशाल्लाह खैर वाफियत से। यहाँ पे भी आ ही गए आप लोग खैर वाफियत से, लेकिन वो जो रास्ता है वो रास्ता देखने में तो चंद फिट का है, लेकिन अगर मेहनत की तो जन्नत के बागों में से एक बाग बन सकता है, और अगर खुदा ना खास्ता गलत हुआ तो वो जहन्नुम की खिड़की भी बन सकता है। और ये हमारे अपने ऊपर है, और अगर कोई ये सोचे कि मैं तौबा कर लूंगा मरने से पहले तो हमें क्या पता कब मरना है, ये तो किसी को नहीं पता। तो आप और मुझे हर लम्हे तैयार रहना चाहिए मौत के लिए, ये हकीकत है। हम कांधा देते हैं लोगों को, लेकिन ये भूल जाते हैं कि हमें भी किसी ने कंधा देना है, एक दिन हमें भी किसी ने उतारना ही है कब्र के अंदर। तो क्यों ना हम ऐसे हो जाएं, मरने से पहले मर जाएं। बोले मौलाना क्यों मारने में लगे हुए उन लोगों को, आप मरने से पहले मर जाए, नहीं देखिए ना जब मरेंगे, हदीस है हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हदीस है रसूल खुदा फरमाते हैं कि लोग
सो रहे हैं, यानी सो रहे हैं, जब मरेंगे तब बेदार होंगे। तो जब मरकर बेदार होना है तो पहले बेदार हो जाए और इस आलम और उस आलम में यकसा हो जाए, यानी ये आलम आपके वजूद को कोई नुकसान पहुंचा ही ना सके और आप बड़े आराम से तेजी से जो है वो क्रॉस होकर निकलते हैं। आप बोले बस एक ट्रांसफर था, एक ब्रिज था, चलो चलो इस कैफियत को याद करें तो खुशी से जाए। लेकिन क्योंकि हमने उस आलम से मुतवज्जे नहीं है, जबकि रिवायात, कुरान, हदीसें, उलमा की सीरतें हमें बताती हैं कि वो आलम कितना रोशन है। मिसाल के तौर पर बच्चा जब माँ के रहम में होता है, अब उसके लिए वही तारीकी है, अंधेरा है, उसको नहीं पता कि बाहर क्या है। अब उसको अल्लाह हल्के हल्के उसकी हड्डियां बड़ी करता है, उसको टांगे मिलती हैं, उसको हाथ मिलते हैं, नाक है, कान है, आंख है, लेकिन वहां उसको नहीं पता कि ये किस काम की हैं, क्योंकि उस आलम में तारीकी है। लेकिन जैसे ही उस आलम से बाहर आता है तो गिरिए करता है, रोता है। क्यों? उस आलम की आदत हो चुकी होती है उसे। बच्चा दुनिया में आते ही रोता है, ना रोए तो कहते हैं मरीज हो जाएगा, मुश्किल है, रोता है। क्यों? उस आलम से आ रहा होता है, लेकिन उसे ये नहीं पता होता उसके हाथ पांव इस आलम के लिए बन रहे हैं। इसी तरह हमें नहीं पता, जो हमें आमाल के लिए कहा जाता है कि ये करो, ऐसा करो, ये इबादत करो, अल्लाह की राह में सदका खैरात करो, बड़ों का एहतराम करो, सिला रहमी करो, ये सब क्यों करो? यहाँ तो नजर नहीं आ रहा तू, नहीं, ये उस आलम के लिए अल्लाह तुम्हें टांगे और हाथ दे रहा है। उस आलम के लिए तैयार हो और उस आलम के लिए अपने आप को अहले जिक्र बनाओ। कायनात खुल जाती है जाने वाला। बहुत बड़े वो आलिम थे, इस्फहान में एक कब्रिस्तान है कि जो बहुत मशहूर कब्रिस्तान है, जिसका नाम तख्ते फौलाद है, और उसमें बड़े बड़े शख्सियतें दफन हैं। उस कब्रिस्तान के अंदर ये आलिम, इनके उस्ताद ने इन्हें को वजीफा दिया, तो ये उस कब्रिस्तान में रात को गए, सर्दियों की रात थी, एक कब्र के पास बैठे हुए वजीफा इंजाम दे रहे थे। वहां पर पहले जमाने में कब्रिस्तान ऐसा होता था कि एक कमरे की सूरत होता था और कब्रें कमरों के अंदर होती थी। हर खानदान का एक कमरा है, उसमें जो कब्रें होती हैं, जैसे आप फातिहा सलाम जाते हैं तो देखते हैं कि कब्रिस्तान में नीचे बने हुए, वहां ये रात को बैठे हुए जिक्र कर रहे थे। अचानक से एक जो है वो जनाजा आया और उसको रात को रख के चले गए, लेकिन एक शख्स को बिठा दिया जो कुरान की तिलावत करता रहे। थोड़ी देर गुजरी तो इन्होंने देखा कि दो मलाइका आए जिनके हाथ में आग के घोस है, और उन्होंने आते ही इस शख्स को मारे जो मुर्दा है। उसकी चीख ऐसी थी कि जो आलम आलम बैठे हुए देख रहे थे, बदन साकित हो गया, और वो जो कुरान पढ़ रहा है उसे नजर ही नहीं आ रहा, उसके लिए आलम पढ़ सकते, वो कुरान पढ़े जा रहा है, पढ़े जा रहा है, ये चीख पुकार रहे हैं मगर चीख नहीं सकते। ये उसको कहना चाह रहे हैं कि मुझे यहाँ से बाहर निकाल दो, नहीं, उसे समझ नहीं आ रहा। वो कह रहे हैं सर्दी है, कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि जबान बिल्कुल साकित हो गई है। वो कह रहे बाहर बर्फ पड़ी, आप कहाँ जा रहे हैं? कह रहे मैंने अपने आप को घसीट घसीट कर उससे बाहर निकाला, उस हुजरे से, और बेहोश हो गया। सुबह मेरे शागिर्द आए तो देखा मैं पड़ा हूँ, मुझे लेकर गए, मैं हॉस्पिटल में गया, फिर जो मेरे उस्ताद थे वो हॉस्पिटल आए और मुझे आकर कहने लगे, जरा से लम्हे के लिए आलम में बर्दाश्त बर्दाश्त नहीं हुआ, मुतवज्जे नहीं है। आप यकीन करें कि जो उस आलम की तरफ मुतवज्जे हो जाता है उसको दुनिया मादा कुछ नहीं करता, कुछ नहीं करता, वो देख रहा होता है अपने वजूद को, वजूद को देख रहा है आलम में कहां है, उसके बदन से निकलकर उसी का मुशाहिदा कर रही होती है। हमें अपने आप को इतना मजबूत करना पड़ेगा वरना ये दुनिया हमें बहा देगी, जैसे रोड पे सब चीजें बह गई, हम दुनिया में ख्वाहिशात में बह जाएंगे, खौफ में बह जाएंगे, लज्जतों में बह जाएंगे, शहवतों में बह जाएंगे, हमें पता ही नहीं है। और जब हम खत्म हो रहे होंगे, जब स्कोर कार्ड हाथ में आएगा तो फिर ऑप्शन नहीं होगा,
स्कोर कार्ड जब हाथ में आता है तो फिर ऑप्शन नहीं होता, फिर आप ही नहीं कहते टीचर दोबारा एक मौका दे देना, पूरा साल दिया था, मेहनत नहीं की तुमने। मरने से पहले स्कोर कार्ड आ जाता है आपका, और शख्स मुर्दा जबान हिलाना चाहता है, अपने बराबर में खड़े हुए लोगों को बताना चाहता है कि देखो ये काम मत करना, नतीजा ये है, लेकिन हिला नहीं। इंसान को चकते हो, लेकिन आदमी इस मकाम पे पहुंच जाता है। शेख भाई जिन्होंने मवाकिल जिना जो है वो तारीफ की दुआओं की किताब, कहते हैं कि मैं मशहद मुकद्दस जो है वो जा रहा था तो रस्ते में एक जगह पर एक पहाड़ी पर मैंने देखा कि कोई शख्स है, गिरिए की आवाजें आ रही है, तो मैं उस तरफ तो बच्चे को पहुंचा तो मैंने देखा एक शख्स है जो अकेला रहता है। मैंने बोला कौन हो? कहा मैं बहुत अरसे से अकेला रहता हूँ, इबादत करता हूँ, ये करता हूँ। तो कहता है गिरिया कैसा है? कहता है कि मैं एक दिन रात को देखा कि जानवर बहुत सारे इधर आ रहे हैं, तो मैंने कहा कि पता नहीं ये जानवर क्यों आ रहे हैं, किस लिए आ रहे हैं, क्योंकि बहुत आबिद था, तो शायद कहते मेरे पास आ रहे हैं कुछ कहने, लेकिन कहता है कि जानवर आए और गिरिया करने लगे। तो मैं मुतवज्जे हुआ कि आज रोजे आशूरा है, मैं मसाइब पढ़ रहा था, ये सारे जानवर गिरिया कर रहे थे। यानी जब इंसान परवास करता है तो ये मौजूदात, ये सारी चीजें उनको तंग करती हैं। यानी फिर ऐसा नहीं है कि पानी आपको कुछ कहेगा, हवाएं आपको नहीं, जब इंसान अपने आप को ऊपर ले जाता है। उस्ताद वीर बाकरी एक शख्स का जिक्र करते हैं कि उसका भाई शहीद था, और कहते हैं अजीब शहीद था, यानी उसने अपने भाई को कहा कि जिस जगह पर मैं हूं वहां तुम नहीं आ सकते। कहा क्यों? कहा मैंने अपने आप को मौला अली को सुपुर्द कर दिया है, यानी अपने नफ्स को, अपनी ख्वाहिश को मौला को दे दिया, अब वो जो चाहे मैं वैसा करता हूं। कहता है उसको मैंने खुद देखा कि ये जो अकरब यानी बिच्छू जो होता है, जो डसता है, कहता है उसको उसने हाथ में उठाया और उसको हाथ लगाया, उसको कुछ नहीं कहा उसको। यानी नबातात, मौजूदात, हैवानात उस शख्स को पहचानने लग जाते हैं। तो आम शख्स नहीं होता वो, खौफ यही है दुश्मन को कि ये जवान ऐसे जवान ना बन जाए। अगर वैसे जवान बन गए तो ये इमाम के जहूर का मुकदमा फराहम कर देंगे, क्योंकि इस जवान को फिर कोई खौफ नहीं है, इसको कोई खतर नहीं है, इसके पास इल्म, टेक्नोलॉजी, ये सब हासिल कर लेगा, इसकी जबान में, इसके इरादों में इतनी ताकत होगी। वो असाद की जो तारीफ है जो हम इमाम बाकर अलैहिस्सलाम से अंदर आ जाए, अंदर जगह पीछे खाली पड़ी हुई है, जो लोग खड़े हुए हैं अगर उनको तकलीफ हो रही है तो आप अंदर पीछे बैठ सकते हैं। खाली है, सलवात भेज दे मोहम्मद वाले। इमाम, पांचवें इमाम, जब असहाबे इमाम जमाना की तारीफ करते हैं, उनकी खसूसियात बताते हैं, तो ये उनकी खसूसियात में से है कि ये इरादा करेंगे दरख्त अपनी जगह छोड़ देंगे, ये कदम बढ़ाएंगे, इनका एक कदम अपनी मंजिल, दूसरा कदम मदीने में होगा। तो ये खसूसियतें कभी तो पैदा करनी है कि नहीं करनी? आप बोले नहीं नहीं कोई और पैदा करेगा, हमने क्या करना है मौलाना साहब, हम तो यहां से लेके किलोमीटर ही जा सकते हैं, मदीना जाएंगे, इरादा करेंगे तो जाएंगे। या निसार अल हुसैन, या निसार अल हुसैन, लबैक या महदी, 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 मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खूब ये खसूसियतें इजाद करनी पड़ेंगी, यानी अपने आप को इबादत में जम करना पड़ेगा, जस करें जिक्र को अपने वजूद में,
एक इंसान तस्वीर पकड़ के बैठा हो, पढ़ता रहे पढ़ता रहे पढ़ता रहे, जब डिजिटल तस्वीरें आ गई हैं वो दबाता रहे, वो अच्छी बात है, लेकिन जिक्र ऐसा करे जो आपके वजूद में जिक्र हो। यदि इंसान वाकई तफक्कुर, जिंदा नमाज के बाद जो तस्वीर पढ़ता है सईदा साहब लाया की, उसको तफक्कुर के साथ पढ़े, ना कि अल्लाह खत्म हो गई, बात कहीं और जान गई और ना, सबसे बेहतरीन जिक्र है ये। अगर इससे कोई और अच्छी चीज होती तो रसूल खुदा अपनी बेटी को वो देते। ये ऐसा तोहफा है कि छठे इमाम फरमाते हैं कि जो शख्स इस तस्बीह का सवाब नमाज के फौरन बाद जो है वो 1000 रकातों यानी 1000 नवाफिल के बराबर है, और 1000 नवाफिल जब इमाम के फरमा रहे हैं तो 1000 नवाफिल अपने ही फरमा रहे हैं, मेरे आपके 1000 नवाफिल नहीं फरमा रहे हैं। लेकिन हम कैसे पढ़ते हैं, हमारी कितनी कंसंट्रेशन है, ये छोटी छोटी चीजें हैं। मैं मुझे वैसे भी कुछ बहुत बड़ी चीजें पढ़ना भी नहीं आती हैं, छोटी छोटी चीजें आसान सी चीजें, इसको हम अपनी जिंदगी में लाएंगे तो अगला मरहला आएगा। इमाम तक कैसे पहुंचे, मौलाना साहब इमाम की ज्यारत करनी है, हमने इमाम से मिलना है, तो आप अपने अंदर चीजों को डेवलप करें ग्रेजुअली, इमाम खुद आपको अपने पास बुला लेंगे, इमाम खुद बुला लेंगे। इमाम खुद कहते हैं आयतुल्लाह उज़्मा सिस्तानी फज़लल्लाह के जो वालिद साहब थे मशहद मुकद्दस में, वो इश्क है इमाम से, तड़प रहे, जब इश्क पैदा हुआ बर्दाश्त नहीं हुआ, क्या करें, 40 हफ्ते हर जुम्मे को अलग अलग मस्जिद की मस्जिदों में ज़ियारत आशूरा पढ़ते रहे 40 हफ्ते। जब आखिरी जुम्मा आया 40वां मस्जिद बैठे तो देखा एक नूर गुजरा, उस नूर को पीछे पीछे गए, देखा एक मोहल्ले के अंदर एक छोटे से घर के अंदर चला गया, ये भी अंदर गए तो देखा एक जनाजा रखा हुआ है, यानी फौतगी हुई है किसी की, तो देखा इमाम उस जनाजे के साथ बैठे हुए हैं, इनको नजर आ रहा है बाकियों को नजर नहीं आ रहा, ये भी इमाम के पास बैठ गए। तो इमाम फरमाते हैं इस जैसे हो जाओ जैसे जनाजा था, इतनी जहमत करने की जरूरत नहीं है हमारे लिए, हम खुद आ जाएंगे। इसका जनाजा है वो एक खातून का जनाजा था, वो खातून की जो इनकलाब से पहले कश्फ हिजाब यानी हिजाब करके अगर कोई घर से बाहर निकलता था तो हिजाब छीन लेते थे, सरों से उतार लेते थे, ये खातून के हिजाब मेरा ना उतरे कई साल अपने घर से बाहर नहीं निकली, कई साल अपने घर से बाहर नहीं निकली कि मेरा हिजाब बचा रहे। इमाम खुद आ गए जनाजे पे, और हमारी माए बहने अगर खुदा ना खासा बगैर हिजाब के बाहर जाती है, बगैर हिजाब के, हिजाब सिर्फ ये नहीं है कि आपने यूं लपेट दिया, हिजाब नहीं है, हिजाब जो असल डेफिनेशन है उसको समझने की कोशिश करें। ठीक है हर मुल्क के हिसाब से हिजाब अलग हो सकता है, कहीं चादर है कहीं जो है वो जो है अबाया है, ये सारी चीजें, हिजाब वही है जो आपके जिस्म के फदोखाल को छुपाए, हिजाब जो है वो आपकी आंखों के अंदर भी मौजूद हो, आप ऐसी लिबास पहने कि किसी की तवज्जो आपकी तरफ अट्रैक्ट ना हो, यानी सिर्फ ये नहीं कि आपने सर लपेट दिया और आप बोले जी मैंने तो सर लपेट दिया, नहीं अज़ाने मोहतरम, यानी हर नामहरम से अपने आप को बचाना हिजाब है। हम तो उनको मानने वाले हैं ना, सही सलाम अल्लाह क्या फरमाती है, जब वो नाबीना घर में आया तो क्या कहा, बाबा रुक जाइए मैं जरा चादर पहन लूं, कहा बेटा नाबीना है, कहा बाबा वो नाबीना है मैं तो देख सकती हूँ। और आज सोशल मीडिया ने तो बड़ा ही गर्व कर दिया है, बिल्कुल कोई लिमिटेशन ही नहीं है, सब हिजाब खत्म हो गए, जो बातें 4 दीवारी में थी अब फेसबुक की दीवार पे आ गई, वॉल पे आ गई, इंस्टाग्राम की स्टोरियां बन गई, ऐसे ही है ना, हिजाब खत्म हो गया है। हमारी बेटियां भी जो है वो हिजाब के अंदर तस्वीर खिंचवा कर, शौक है लोगों को बहरहाल, लेकिन देखिए बहुत सी ये लज्जतें हैं, ये असल में ये लज्जत है कि आप किसको दिखाना चाहते हैं, किसको दिखाना है, किसको खुश करना है, कोई कौन सी चीज है अंदर, यानी खुद पसंदी है जो बाहर आती है, आप खुदा को राजी रखें,
आप अपने आप को जितना आतिश से बचाएंगे उतना वो आतिश है। मुझे बड़ी ख्याल अपने बेटे के साथ जा रहे थे, मैंने आपको पहले उनका वाकया बयान किया, आरिफ है, अपने बेटे के साथ जा रहे थे तो एक लड़की बगैर हिजाब के उसके बाल खुले थे उसे देख रहे थे, उसे देख रहे थे। तो उनका बेटा साथ था, कहते हैं बाबा आप हमें मना करते हैं, कह रहे मैं जो देख रहा हूं वो तुम नहीं देख सकते। कहा क्या? कहा ये अपने साथ जहन्नुम की आतिश लेके चल रही है, अब जो इसकी तरफ मुतवज्जा होता है उसको जहन्नुम में लेके जा रही है। तब हम सोच ले कि एक खातून जो बेहिजाब हो चाहे कोई भी हो, खुद तो वो जाना ही जाना है, जो उसको देख रहा है वो भी गया। एक खातून अपने बाप को, अपने भाई को, अपने शौहर को जहन्नुम में लेके जा सकती है, और वो आलम खतरनाक है, वो नजर नहीं आ रहा। यहां होता है थोड़े से बाल तो है, क्या हो गया, थोड़े से यूं है, कौन है वो देख लेगा, थोड़ा सा चेहरे पर कुछ लगा देंगे तो क्या होगा। ये जिसको आप खूबसूरती समझ रहे हैं उस आलम में बदसूरती है। अगर अपने आप को खूबसूरत करना है तो अपने कल्प को नूरानी करें, कल्प को नूरानी करें, और जितना हो सकता है अपने आप को बचाएं, क्योंकि ये तो ऐसी दलदल है जो घुस गया वो तफर बर्बाद हो जाएगा। दोबारा लोग मॉडर्न इतने हो गए, मौलाना साहब हिजाब तो आंखों में होना चाहिए, हिजाब को नियत में होना चाहिए। बात तो सही है, ये तो पहली चीज है, हिजाब तो इसमें भी होना चाहिए। अब नकाब भी लगाया हो, हिजाब नहीं है तो इसका मतलब नकाब बुरा थोड़ी है, चादर छुरी थोड़ी है, वो शख्स बुरा हो सकता है। तो हम असल में अपनी मर्जियों से इस्लाम को भी डिजाइन करते हैं, क्योंकि जैसा हमारा दिल चाहता है, और यही जो है यही उस माशरे की साजिश है या प्लानिंग है या उस निजाम की जो आइनमा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में आया, यानी फिरौन, नमरूद और जितने भी आए ये मुस्तकबिरीन, इनका अपना निजाम था, इन्होंने कोशिश ये की कि अंबिया के मुकाबले में अपना सिस्टम पैदा करें, और इसी सिस्टम को वो लाते रहे और यजीद तक ये सिस्टम आ गया। यजीद जो सिस्टम लेकर आया उसके अंदर वो सारी चीजें पाई जाती थी जो फिरौनियत में पाई जाती थी। यानी क्या? यानी वो इस्तकबार होना, उलूव होना, यानी मैं सबसे अफजल हूं, मैं सबसे ज्यादा हूं, मैं सारी चीज जानता हूं, और इंसानियत को उस तालीमात से जो अंबिया के शेल्टर के नीचे थी उससे दूर किया। यजीद ने क्या कहा थे? ये सब वही वही लोग हैं, इनका इनकार किया। यानी किसका इनकार किया? अंबिया की तालीमात का इनकार किया सबसे पहले आके। ये उसी शैतान का पहला हरबा है, अंबिया की तालीमात का इनकार कर देना, अंबिया से इंसानियत को दूर कर दो। फिर कहा कि हलाल हराम, हराम हलाल, खत्म। ये सब बनी हाशिम का रोग था, वो कहता है उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। वक्त बहरहाल महदूद है और आप बारिश में आए हैं, लेकिन मेरी दूसरी मजलिस तो नहीं हो पा रही है क्योंकि वहां पर पानी कहते हैं बहुत ज्यादा है, कैंसिल हो गया है। तो बहरहाल अभी आज एक ही मजलिस है, जितना हो सकता है उसको सलावत भेजें। हमने जो गुफ्तगू हमारी रही कि मौला मुत्तकियान के खुतबे से, कि परवरदिगार ने इम्तिहान में इब्तला इसलिए किया है कि तुम में से चेक करें तवाज़ु किसके पास है और इस्तिकबार किसके पास है, मुस्तकबिर कौन है, कुफ्र कौन करता है, किब्र कौन करता है, और मुतवाज़े कौन है। खुद ये खुदा का सिस्टम है, खुद ये अंबियों के जरिए से आकर इसको फ्लोरिश करता रहा, परवरदिगार चेक करता रहा। इस सिस्टम में कि जो अपने अंदर उलूफ रखता है, अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा रब हूं, मैं चाहे जो भी करूं
जो भी करो। फिरौन ने जब उन जादूगरों को कहा कि इनको तार पे लटका दो, जो ईमान ले आए मूसा के रब के ऊपर, कहा इनको लटका दो, इनको मार दो, तो उन जादूगरों ने क्या कहा था, उनका तुम हमें इस दुनिया में मार लो जितना मारना है, उस आलम में तुम कुछ भी नहीं कर सकते। यानी ये यकीन, ये ताकत, यही जो सिस्टम है, इसकी एक जो काम है वो फसाद है। यानी फसाद को बर्पा करो, फसाद इखलाकी हो, फसाद इज्तिमाई हो, फसाद इक्तिसादी हो, यानी इकोनॉमिकल हो, ये जो आज आप मुल्क का हाल देख रहे हैं उस फसाद का नतीजा है। क्यों? क्योंकि अनबैलेंस सिचुएशन है। कितने साल हो गए इस शहर को छोड़े, मुल्क को छोड़े, इस शहर को, कब से है ये शहर? पार्टी से तो पहले से। तस्वीरें देखें आप इस शहर की, पहले की, कितना ऑर्गेनाइज था ये शहर, कितना ऑर्गेनाइज था। मैं इसलिए मिसाल दे रहा हूं कि आप उसको लम्स कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। कितना ऑर्गेनाइज था ये शहर जब हम छोटे छोटे देखते हैं तस्वीरें, ट्रेन चलती थी, ट्राम चलती थी, लोग बड़े सोफिस्टिकेटेड तरीके से बैठते थे, पुरानी बिल्डिंगें थी, हर चीज का बड़ा निजाम था। यहीं से शहर से लोग उठे, ठीक है, दुनिया में गए। ये आप दुबई की हालत देख ले, कुछ साल पहले दुबई कैसा था, शेख जायद जो रोड है उसकी तस्वीरें देखें और उसी साल कराची की तस्वीरें देखें आप। उस रेगिस्तान को क्या बना दिया, किसने बनाया, कौन गया है यहां से काम करने के लिए, कुछ नहीं छोड़ दें आप। एमिरेट्स एयरलाइन को देख ले, किसने बनाया, पीआईए ने बनाया, पीआईए को देख ले। फसाद, करप्शन, कुरान ऐसे बार बार नहीं कह रहा, जाने मोहतरम हजरत शुएब को जब भेजा कौम की तरफ, तो हजरत शुएब ने पहला क्या बोला, एक इल्लाह की इबादत करो, यानी एक खुदा की इबादत करो। दूसरी चीज यही कही, ये जो तुम मिकियाल करते हो, ये जो तुम तोलते हो, उसको सही करो। क्यों? क्योंकि तुम्हारे इसी मवाजने की वजह से माशरे में फसाद है। और ये सिर्फ तोलना, किसी चीज को तोलना, वो तो जमाने में वो जो भी तोलते थे, जिस चीजों से तोलते थे, वो जो तराजू कह लें या आप कांटा कह लें, कुछ भी कह लें, उसकी तरफ जब एक नबी कह रहा है तो इसका मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यानी एक चीज भी अगर डिसबैलेंस है सोसाइटी या कम्युनिटी में, अनबैलेंस है, पूरा माशरा तबाह हो जाता है। अब आप देख लें माशरे को, माशरे में जब बैलेंस नहीं है किसी भी चीज का, तो फसाद क्या होगा। अब आप किसी इदारे में चले जाए, कोई काम कराने चले जाए, वो कह रहा बाहर खड़ा है उससे काम कराओ, एजेंट के जरिए काम, सीधा काम ही नहीं होता पाकिस्तान के, जूते घिसा दे आप, क्यों है? उसका नतीजा क्या निकलता है, अनबैलेंस। हराम लुकमा जब आता है, हराम लुकमा एंटर होता है, हराम है ना, हराम एंटर होता है, हराम लेता है, हराम निकलता बाहर कैसे, नशे, शराब, करप्शन, औलाद पे असर पड़ता है, माशरा चल सकता है। इन एक फसाद पूरी सोसाइटी को तबाह कर सकता है। ऐसे अंबिया को अल्लाह ने नहीं भेजा कोई, ऐसे उन्होंने खुदा को क्या था, ऐसे नापने तोलने में खुदा को क्या था, नापने तो भाई जैसे भी नापते हैं, नहीं, जाके रोको उनको, ये सही करेंगे तो सब माशरा बैलेंस हो जाएगा, फसाद खत्म हो जाएगा। माशरे में फसाद है, मुफसिद, तीन कैटेगरीज है आखिरी जमाने की निशानियों की, तीन कैटेगरीज है जो उल्मा किताबों में बयान करते हैं। पहली चीज फिजिकली खत्ते के अंदर तब्दीली, यानी जो खलीज फारस है, ये जो पूरा खत्ता है जिसमें ईरान, इराक, लबनान, सीरिया, ये एक जो खत्ता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है आखिरी जमाने की हदीसों के मुताबिक। यहां पर फिजिकली चेंजेस आएंगे, सुफियानी का फरूज है, ये सारी चीजें इसी खत्ते के अंदर है, ये एक हिस्सा है आखिरी जमाने का। दूसरा हिस्सा जो निशानियों शराइत को बयान कर रहा है वो फसाद का है, पूरी दुनिया में फसाद होगा, मुफसिदीन फसाद, यानी फसाद से मरा दी, दो आपस में लड़ रहे हैं, ये वाला फसाद उर्दू वाले मायनों में नहीं है, ये फसाद अरबी के अंदर अपने अंदर बहुत गहरे मायने रखता है, यानी हर्ज और मर्ज होगा, यानी
خاندانی فساد ہوگا، اقتصادی فساد ہوگا، کمیونٹیز کے اندر مشکلات ہوں گی، جینڈرز پرابلم ہوں گی، ایجوکیشن مشکلات ہوں گی، یعنی جو سوچ سکتے ہیں سب کچھ ہوگا۔ اور آج کیا ہو رہا پوری دنیا کے اندر، کون سی برائی، مصیبت، مشکل نہیں جو کسی اور امتوں میں ہوتی تھی؟ پوری انسانیت میں، صرف مسلمان نہیں، پوری انسانیت۔ تیسرا جو ہے وہ نیچرل ڈیزاسٹرز ہیں، جو تیسرا حصہ ہے، یعنی سیلاب آئیں گے، بارشیں، طوفان، زلزلے، بیماریاں، وبائیں جو کہ ہمارے سامنے ہیں۔ لیکن علماء بیان کرتے ہیں جو تیسرا ڈیزاسٹر ہے، تیسرا یہ کنیکٹڈ ہے دوسرے والے سے، یعنی جب معاشرے میں فساد بہت زیادہ ہوگا بیماریاں بھی پھیلیں گی، طوفان زلزلے بھی آئیں گے، ساری چیزیں آئیں گی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ فساد نیچر کو ڈسٹرب کرتا ہے۔ نہیں پہنچے آپ لوگ، یعنی جہاں گناہ ہو رہے ہوں اس فضا کے اندر بھی مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں، یعنی جہاں حاکم مفسد ہو، حاکم، وہاں وہ کیفیت نہیں ہوتی جہاں حاکم عبادت گزار ہو، یعنی فضاؤں میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ درد جب تک آپ نے کیا نہ ہو آپ نہیں کر سکتے۔ میں پوری دنیا میں گھومتا ہوں، ہر جگہ اترتا ہوں، ہر جگہ رہتا ہوں، لیکن جب ایک ایسے اسٹیٹ میں آتا ہوں کہ جہاں ایک مجتہد سسٹم کو چلا رہا ہے، جو خود تہجد کی نماز پڑھتا ہے، سیرت آئمہ پہ عمل کرتا ہے، اور اس کرونا کے اندر اکیلا ماسک پہن کر امام بارگاہ میں مجلس سن رہا ہے، اس کی جو کیٹیگری ہے اس کی فضاؤں میں بھی عقلیں رست کرتی ہیں۔ ایسے نئی ٹیکنالوجی بنا لی انہوں نے کہ دنیا کی ٹیکنالوجیاں فیل ہو گئی ان کے سامنے، اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ فضا چینج ہے۔ اگر گھر کا باپ اچھا ہو تو اولاد کے اوپر، لقمے کے اوپر بڑا اثر ہوتا ہے۔ اس کو آپ ایسے لے لیں، باپ بھی تو ولی ہے نا گھر کا، اگر باپ صحیح ہے، حلال کماتا ہے، کتنا فرق پڑتا ہے اس کی اولاد کے اوپر، تو آپ ایسے ہی سمجھ لیں۔ حاکم کی وجہ سے کمیونٹی میں فساد ہوتے ہیں۔ اب یہ جتنے فساد ہیں یہ کیوں ہے، ڈیزاسٹر کیوں ہے؟ یہ مطلب بارشیں روکنا مشکل ہے، جاپان میں زلزلے اتنے آتے ہیں، پوری دنیا میں، لندن میں پتہ نہیں کتنی بارشیں ہوتی ہیں، 12,000 بارشیں ہوتی رہتی ہیں۔ ٹھیک ہے، ایکسٹرا چیز ہونا ایک الگ بات ہے کہ جو ایکسٹرا ہو گیا، لیکن کچھ تو سسٹم ہو، کیوں نہیں؟ فساد اقتصادی فساد، پھر لوگ مر رہے ہیں، لوگ جی رہے ہیں، تو پھر وہی ہوتا ہے، حکمراں بھی وہی کہتے ہیں، کون جو امیر شام کہتا تھا، خدا کی مرضی ہے مارنا، مر رہا، وہ تو ہر چیز خدا پہ ڈال دیتے، آسان ہے تو خدا پہ ڈال دیتے، اللہ چاہتا ہے مر گیا، تم نے ایسا حال کیا تو مر گیا نا۔ زمین اتنا اس فساد کو سمجھنے کی کوشش کر، یہ فساد اتنا چلتا ہے، اور یہ جو حکمراں حاکم ہوتا ہے یہ انبیاء کی تعلیمات سے دور کرتا ہے، یہ چیز نے یہ کیا، نبی کی تعلیمات سے دور کیا۔ آج دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ آج دنیا کی جو بڑی بڑی طاقتیں اپنے آپ کو کہتی ہیں وہ کیا کہتی ہیں؟ یہ پرانا زمانہ تھا، یہ رسول اور انبیاء کے زمانے میں تھے، اب نبیوں کی ضرورت نہیں ہے، اب نبیوں کی تعلیمات کی ضرورت نہیں، خود کرو جو کرنا ہے، خود علم حاصل کرو، خود رشد کرو، خود آزاد رہو، جو کرنا ہے کرو۔ ان کا اصل ہدف ہی نبی کی تعلیمات سے دور کرنا ہے۔ معاشرے کے اندر دیکھ لیں، جانور کی عزت زیادہ ہے، انسان کی عزت کم ہے۔ جانور کو لے کے چل رہے ہیں، آپ دیکھ لیں انسان ہے ہی نہیں۔ میں جرمنی میں گیا، ہمارے ایک دوست ہیں، مومن بھائی ہیں، ان کے انہوں نے بتایا کہ ان کے آفس میں ایک خاتون ہے، جرمن تھی، اس دن چھٹی پہ گئی، چھٹیاں زیادہ ہو گئی۔ میں نے پوچھا کہ کہاں کیا ہو گیا، کہا وہ میں دوسرے شہر گئی تھی، میری والدہ کا انتقال ہو گیا، تو وہ پھر وقت لگ گیا، تو والد صاحب کو اولڈ ہاؤس میں جمع کرانا تھا، وہ کرا کر آیا، اور والدہ کی ایک نشانی تھی، وہ میں اپنے ساتھ لے آئی، کتا۔
والدہ کی نشانی کتا لے آئی اور باپ کو اولڈ ہاؤس میں ڈال کے آ گئی. یہ ہے معاشرہ عزیزان محترم, یہ میں آپ کو نہیں آ رہا, ایکسپیرینس ہے یہ. یعنی یہ معاشرے کے کیا ہے معیارات ہیں. خوشنا آدمی, سڑکیں اچھی ہیں, روڈ اچھے ہیں, سارے اچھے ہیں, اگر اترے اندر تو پتہ چلتا ہے باطن اس معاشرے کا کیا ہے. لوگ کہہ بڑے آرام سے دیتے ہیں, مولانا صاحب اسلام دیکھنا ہے تو وہاں دیکھیں, مسلمانوں کے پاس تو اسلام ہی نہیں ہے, اندر تو دیکھیں وہ ہے کیا معاشرہ. دوسرے ڈول ویسے ہی سوانے ہوتے ہیں. کیوں؟ اس کی بنیاد انبیاء کے مخالف رکھی گئی ہے, کبھی بھی وہ کمال پر لے کے نہیں جا سکتا, کھوکھلا ہے. ہاں کوئی چیز اگر اچھی ملتی ہے, اگر وہ محنت کرتا ہے, علم ہے, علم تو مولا بھی کہتے ہیں جہاں سے ملا لے لو تم, لیکن وہ معاشرہ تکامل پہ نہیں لے کے جا سکتا بشریت کو. بشریت کو انبیاء کی تعلیمات ہی لے کے جا سکتی ہے جس کا اصلی وارث آخری امام ہے, وہی لے کے جا سکتا ہے. تو اس تک جانے کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ یہی سسٹم ہے, سب سے بڑی رکاوٹ یہی ہے, یہ چاہتا ہی نہیں ہے. اور اب اس نے جب سے گلوبل کر دیا ہے دنیا کو, دنیا گلوبل ہو گئی ہے, ہم تو سب یوزر ہیں, اس لیے ہم لوگ یوزر ہیں, ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے. ہم فیس بک کے یوزر ہیں, گوگل کے یوزر ہیں, انسٹاگرام کے یوزر ہیں, ٹویٹر کے یوزر ہیں, سب ہم لوگ یوزر ہیں. ہم نے تو کچھ بھی نہیں بنایا, بنایا دونوں نے, وہ اپنی مرضی سے چلا رہے ہیں جو کرنا ہے. آپ دیکھیں جب دل چاہتا ہے وہ آپ کا یوٹیوب کا چینل اڑا دیتے ہیں, آپ کو اکاڑ لیں کچھ کرنا, ان کا دل نہیں کر سکتے. آپ فیس بک آپ کا بند کر دیں, قاسم سلیمانی کی تصویر لگائیں فیس بک بند, کیا کریں گے؟ کیوں؟ کیونکہ اس نے اپنی حاکمیت کو اس ورچوئل ورلڈ میں قائم کیا ہوا ہے, حاکمیت ہے اس کی. ہم سمجھ ہی نہیں رہے اس بات کو کہ اس نے پوری دنیا میں اپنی حاکمیت رکھی ہوئی ہے. یہ جو وائرس کی وجہ سے 4 بلین کو کوارنٹائن کیا ہے انہوں نے, گھروں میں بیٹھ جاؤ, جو ہم دکھائیں گے وہ دیکھو. آپ دیکھیے میرے کتنے یوزر میں اضافہ ہوا نیٹ فلکس کے, کتنے امیزون کی سیریز میں اضافہ ہوا, امیزون پریمیئر, یہ وہ. سینما بند ہے, سینما تو بند ہے, سب یہی دکھا رہے ہیں آپ کو. اب آپ ہی گھر میں بیٹھے آرام سے دیکھ رہے ہیں, وہ ٹینشن تھوڑی ہے. میں نے ایک ویڈیو کلپ دیکھا جو اسی ویسٹ کے ماں باپ کا تھا, ایک ماں اور باپ دونوں نے کلپ بنایا اور کہہ رہے ہیں کہ باپ اتنی خطرناک ہے کہ ہمیں بنانا پڑ گیا دونوں ماں باپ کو, یہ ہماری 7 سال کی بیٹی ہے, ہم نے اسے ٹیبلٹ دیا, بچے اپنا ٹیبلٹ, تو اس نے ایک گیم کھیل رہی تھی, اچانک سے ایک گیم کے درمیان میں ایک ایڈ آیا. ایڈ جو آتے, بچی نے مجھے بتایا, جب میں دیکھا بچی, ابھی بچی کھیل رہی ہے اور ایڈ آیا, میں نے دیکھا, یعنی اتنا, یعنی وہ ویسٹرن ہے, یعنی گورا ہے, اس کے بھی اخلاق اکھڑ گیا. اس قدروں کو گرانے والے معاملات کا جھوٹ, یعنی وہ اس کا ایڈ ہے, جھوٹ, زنا, شوہر کو دھوکھا دینا, 7 سال کی بچی دیکھ رہی ہے. یہ میں نے ٹیبلٹ لیا اور میں 45 منٹ تک خود کھیلتی رہی, پھر آئے گا, پھر آئے گا, کر ایک بھی کمرشل نہیں آیا. پھر میرے شوہر میرے واپس آیا, میں نے اس کو دیا, نہیں آیا, معاملہ کیا ہے؟ پھر ہم نے دوبارہ بیٹی کو دیا, جیسے ہی بیٹی نے دوبارہ کھولا, دوبارہ وہی کمرشل آ گیا. اسے کیسے پتا چل رہا ہے کہ کھیلنے والا کون ہے؟ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. ہم بچے کو موبائل پکڑا, کیوں بیٹا نہیں پکڑا, بچے نے تنگ کیا, موبائل پکڑا دیا. کیا کہہ رہے ہیں اس کے ہاتھ میں, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے آپ کا بچہ جاگ مار رہا ہے. یعنی کیمرہ ڈیٹیکٹ کرتا ہے کہ کھیل کون رہا ہے. وائس, آپ جب کوئی بھی ایپ انسٹال کرتے ہیں وہ کیا پوچھتا ہے؟ آپ کا مائکروفون یوز کرے گا, آپ کی جو ہے وہ کانٹینٹ یوز کرے گا, آپ کی جو ہے وہ گیلری یوز کرے گا, آپ کا کیمرہ یوز کرے گا. آپ کو پتہ نہیں, آپ اوکے کرتے ہیں, ہمیں ٹھیک ہے. آپ کو دیکھ کر وہ آپ کو چیزیں دے رہا ہے. یہ بچے
देखे तो सही जो एड आ रहे होते, आप गेम्स तो देखे उनकी हालतें कैसे लिबास बनाए जा रहे हैं। अब ये तबाह ना हो तो फिर क्या हो, अगर क्या किया उसने, हाकिमियत कंट्रोल करो, इनके जहनों को अपने कब्जे में रखो, ये है इस्तिकबालियत, ये है फसाद। अब बोलो मेंबर से बात करो तो यही कोई बात है मौलाना, तो कौन करे फिर मुझे बता दे, मैं वहां जाके बात कर लेता हूँ। अगर आप वक्त के यजीद के निजाम को एनालाइज ही नहीं कर पा रहे हैं, आपको समझ ही नहीं आ रहा कि यजीद है क्या, इमाम ने क्या फरमाया था, मिसली लायुबाजो मिसला, यानी ये नहीं कहा कि मैं या यजीद, नहीं कहा मेरे जैसा, तेरे जैसे की बैत नहीं करेगा, यानी कयामत तक अब जो भी इस निजाम को लेकर आएगा अगर वो मुझे मानता है तो वो तेरी बैत नहीं करेगा। ये समझने की कोशिश कर रहे हैं, जाने बहुत रहा हूं, यानी ये है निजाम, ये हुसैनियत यही है। आप समझे तो सही कि दुनिया हो कर क्या रही है आपके साथ इस क्वारंटाइन के अंदर। अब क्या करना है इन्होंने, इक्तिसाद को चंद हाथों में लेना है दुनिया ने, सिर्फ कुछ कंपनियां वैक्सीनेशन बनाएंगी बस, बाप को लगानी है। अभी आप बगैर कोविड का टेस्ट कराए बगैर जाए तो सही, कहीं दुबई जाना है तो ये दो तीन लैब, फलानी जगह जाना है तो फलानी जगह से कराए, इसके बगैर एयरलाइन एक्सेप्ट ही नहीं कर रही है आपको। अपनी मर्जी से इक्तिसाद चल जाता है बस, और सजाए मजाजी यानी वर्चुअल वर्ल्ड के जरिए से कंट्रोल करे, वो जरूरत है जाने बहुत। जंग इस टाइम यही है, इस टाइम सबसे बड़ी जंग इसी वर्चुअल वर्ल्ड की जंग है, जो इसमें स्ट्रॉन्ग है वही कामयाब है। आपके पास बेहतरीन असला हो दुनिया का, लेकिन अगर आपके पास हैकिंग सिस्टम ही सही नहीं है तो आप दुश्मन का हैक करके उसके सिस्टम को कि जो उसकी शील्ड है उसको अगर आप हैंग नहीं कर पाएंगे, आप मिसाइल मार ही नहीं सकते उसको, कर ही नहीं सकते आप। अगर आप उसकी ऑर्गेनाइजेशन को हैक नहीं कर सकते, अगर आपका ड्रोन, आपको पता सीरिया में लोग जीते कैसे हैं, इस तरफ हमारे वाले, इन्होंने अमेरिका के ड्रोन जो दाइश को सपोर्ट करते थे उनको हैक किया है, उनको हैक किया, आपको जो दिखा रहा था इनको, वो तो उनकी हिफाजत कर रहा था, इन्होंने हैक कर लिया, हैक कर लिया, पता चल गया कहां है, मार दो। ये कहां से आएगी अकल, ये ब्रेन कौन देगा, कौन जवान को खड़ा करेगा, यही मजलिस खड़ा करती है जाने मोहतरम। और फिर हम कहते हैं अमोल साहब क्या मजलिसों में बातें करते हैं, क्या करें, तो इतने सालों से जो कर रहे थे नतीजा क्या निकला आज तक, क्या दिया हमने माशरे को, कौम को, मिल्लत को, पाकिस्तान को, इंस्टीट्यूशन डेवलप किए, एजुकेशन सिस्टम दिया, हॉस्पिटल बनाए, उसी के लिए नहीं अपने लिए बना लेते, क्या किया हमने, जो है उसकी हालत देखें आप, फिर कहो तो बुरा लगता है भाई, क्या करें, मतलब चुप रहे, सीले अपनी जबान को, मर जाए वो मर जाए अच्छा है, ताकि हम तो हम इसमें अपना वजीफा करके निकल जाए दुनिया से, तो क्या मुंह दिखाऊंगा अपने वक्त के इमाम को। कौम को किसी धारे पे ले गए, टुकड़े कर दो, तकसीम कर दो, मातमी बना दो, नमाजी बना दो, ये बना दो, वो बना दो, भाई दुनिया के दर जा रही है, कब बेदार हो गए, इसने इलाही का मुंतजर है वो, लेकिन तुम और मैं तो तैयार हो, वो तो अल्लाह का वादा है और खुदा अपने वादे से पीछे नहीं हटता, लेकिन मैं और आप भी तो कुछ करें कि इमाम को बुलाए, लेकिन हम सो रहे हैं ख्वाब-ए-गफलत में,
सिस्टम जो आज खराब है मुल्क में, इसमें हम ही भी तो कसूरवार हैं, क्योंकि हम ही लोग तो हैं। ये चंद लोग अगर आते हैं तो इनको लाता कौन है? फिर हमारे यहाँ इतना सिस्टम एजुकेशन बेस्ड गुफ्तगू हो, काम हो, तो खुद ब खुद लोग काम करेंगे, मजबूर हो जाएंगे, क्योंकि मैं भी करप्ट हूं। जब मुझे मौका मिलता है तो मैं भी सिग्नल तोड़ देता हूँ, जब मुझे मौका मिलता है, कोई कुर्सी मिलती है तो मैं भी करप्शन करता हूँ। तो आप और मुझसे होना है लाजदार बोल रहे हम समझे इस टाइम यजीदियत क्या कर रही है। और ये तभी होगा कि जब मैं अपने आप को बासीरत करूं, अपने अंदर की इस कल्प को इस मिसबाह और खुदा से रोशन करूं। ये अगर बेदार कर दे तो पूरी दुनिया के तूफान आंधी इस शम्मा को बुझा नहीं सकते, कोई बुझा सकता आपको, मर जाएगा, आपके मुकाबले में नहीं आएगा। ये करबला का दर्द है, करबला में आज शबे जुमा भी है, बहरहाल आपको मैंने बहुत वक्त ले लिया, शबे जुमा है और मुनासिबत जो है वो उस बच्चे की है, जिस बच्चे का जुमला ऐसा था। यानी आप कहना कि रोल मॉडल बच्चों को चाहिए, 12-13 साल के बच्चे का रोल मॉडल करबला क्या देती है, क्या देती है करबला? एक ऐसा बच्चा, इराक इराक की वॉर थी, इराक इराक की, तो उस वक्त जब प्रेसिडेंट ये सैयद अली खामनाई प्रेसिडेंट थे शुरू में, तो एक बच्चा नॉर्थ ईरान से बस में बैठा हुआ आया, मुझे प्रेसिडेंट से मिलना है, मुझे सदर से मिलना है। लोगों को भाई सदर से कहां से मिला है, नहीं ऑफिस बाहर, अब ये कहीं मीटिंग में जा रहे थे तो देखा इन्होंने बाहर सिक्योरिटी में शोर हो रहा है। कहा कैसा शोर है? कहा एक बच्चा है, कहता पहले मैंने सदर को देखना है, देखना है, अभी आप गुजर रहे हैं, अभी कह रहे हैं मुझे मिलना है, बात करनी है। इनका मेरे पास टाइम है, बच्चे को ले आओ, बच्चे से मिलो। बच्चा 13 साल का बच्चा है, आंखों में आंसू है, रो रहा है। उन्होंने उससे पूछा भाई क्या नाम है, अपना नाम बताया, कहाँ से आए हो? उसने बताया जगह का नाम, तो इन्होंने उस जगह के लहजे में से गुफ्तगू की, तो बच्चा थोड़ा सा दिल नर्म हुआ। कैसे आना हुआ? कहा मैं आपसे एक गुजारिश करने आया हूँ। क्या? कहा ये जो हमारे मेंबरों से हजरत कासिम का जिक्र होता है इसको बंद करवा देना। क्यों? मेंबर से कहते हैं कि 13 साल का बच्चा था, मौत उसके लिए शहद से भी ज्यादा मीठी थी। अब मैं 13 साल का हूं और मैं कहता हूं मुझे जंग पे जाने दो, तो कहता है कि नहीं तुम छोटे हो, तो या ये मजलिस में मसाइब बंद करा दे या फिर हमें जंग पे जाने दे। अल्लाह अकबर, यानी आप देख रहे हैं करबला, करबला। तो उन्होंने भी यही कहा कि भाई तुम स्कूल जाओ, कर नहीं, या आप बोले कि ये मसाइब ना पड़ा करेगा जनता से। तो खैर उन्होंने फिर लिख के दिया कि इसको भेजो, ये जहां जाना चाहता है इसको ट्रेन करो। वो गया और वो कहते बच्चा शहीद हुआ। ऐसे नहीं है करबला, ऐसे नहीं। ये बच्चों ने अपने आप को कमाल पे पहुंचाया। दूसरे इमाम जब दुनिया से जा रहे हैं मदीना में, जहर जब बदन पे असर शदीद कर गया कि जब कलेजों के टुकड़े बाहर आने लगे, आने लगे, तो इमाम ने आहिस्ता आहिस्ता सबसे की और सबको कहा कि खलवत करें, तन्हाई करें। ऐसे में अपनी जौजा से कहा कि कासिम को बुलाओ, हजरत कासिम छोटे से हैं, कासिम को बुलाओ। एक तावीज दिया और कासिम के मासूम पे बांध दिया। कहा बेटा कभी मुश्किल पड़े, माँ को कहा कि कभी मुश्किल पड़े तो उस तावीज को खोल दे। इमाम शहीद हो गए, चले गए। अब कासिम यतीम है, लेकिन कासिम को कभी मुश्किल ही नहीं पड़ी। क्यों? क्योंकि हुसैन जैसा चचा हो, अब्बास
जैसा चचा हो कैसे मुश्किल हो सकते हैं? मुश्किल ही नहीं पड़ी कभी, कासिम को कभी ख्याल ही नहीं आया कि कभी तावीज का वास्ता। वो करबला आ गया शब आशूरा आई, शब आशूरा में इमाम ने सब को जमा किया, असहाब को, सब बनी हाशिम को, सब को उनके मकाम बताए, उनसे गुफ्तगू की, कल तुम शहीद हो जाओगे। अब ये बच्चा किनारे पर बैठा हुआ, जब उसने देखा ना सब हो गए, तो ये बच्चा खड़ा हुआ, चचा जा इसके शहादत देख रहे हैं आप, तलब देख रहे हैं, अपने इमाम पे कुर्बान होना कितना मुहिम है, अपने इमाम पर कुर्बान होना। इमाम है, इमाम इमाम क्या जुमला इमाम ने फरमाया, अल्लाह अकबर। इमाम ने कहा बेटा ये बताइए कि मौत आपके लिए क्या है, मारिफत दे के मैं जाने वाला हूँ। इसलिए बहुत जरूरी है कि जब हम अपने बच्चों की तरबियत कर रहे हो तो मफाहिम उनके लिए वाज़े करें, मौत आपके लिए क्या है। अल्लाह अकबर, इमाम का फर्जंद था, ऐसे खामखा का जुमला नहीं है, यानी मौत की हकीकत को ये बनी हाशिम के जवान हराना चाहते हैं, यानी इनको मौत नहीं रोक सकती, इनके इरादों को का शायद से भी ज्यादा शीरी है। जैसे मौला कायनात कहते थे, जैसे कोई बच्चा अपने माँ के दूध को पसंद करता है, अली मौत को उस तरह पसंद करता है। तो मौत ही नहीं, क्या डर है? तो कहो बेटा आप शहीद, आप क्या अली असगर भी शहीद होंगे। कासिम ने ये सुनना था, बनी हाशिम की गैरत गवारा न कर पाई, कहा चचा जान क्या लाइन खेमों तक पहुंच जाएंगे? कहा नहीं कासिम, मैं खुद लेके जाऊंगा अली असगर। आपने गिरिया किया, गिरिया बिल्कुल हो गया, मैं माजरत चाहता हूँ, वक्त ज्यादा हो गया, लेकिन महाराज शबे जुम्मा है, न जाने आखिरी आखिरी शबे जुम्मा है, चंद रातों का मेहमान है ये सैयदा का लाल, और आज शबे जुम्मा तो वैसे भी सारी रूहें करबला में होंगी, तो आपका गिरिया भी करबला, आप भी अपने वजूद से करबला में हो। हाँ दादारा ने मौत करा, जब जब ये हो गया ना, अब दूसरा दिन आया, अब एक एक करके सब जा रहे हैं, एक एक करके, अब ये बार बार जाता है, बार बार जाता है, नहीं मिलती ज्यादा कैमे में आ रहा है। माँ पूछती है बेटा क्यों कम ज्यादा हो, क्यों नहीं जा रहे? कहा चचा इजाजत ही नहीं मिल रही, गम ज्यादा है। तो माँ को ख्याल आया कि वालिद ने एक तावीज दिया था कि जब कोई मुश्किल पड़े तो इससे बड़ी मुश्किल कासिम की जिंदगी में नहीं थी। वो तावीज, बेटा तावीज खोलो, जब तावीज खोलो तो वहां पर इमाम ने लिखा, कहा बेटा कासिम जब तुम देखो कि तुम्हारे चचा को दुश्मन चारों तरफ से घेर ले और तुम्हें चचा इजाजत ना दे, तो इतनी दफा जाना, यानी ये नहीं कहा कि मैं क्या, नहीं तरबियत से कह रहे हैं कि बेटा इतनी दफा जाना कि चचा मान जाए। अब जब ये कासिम ने सुना तो कासिम मुस्कुरा, अब कासिम की चाल में फर्क आ गया। अब जब चचा की तरफ जाने लगे ना, तो इमाम हुसैन इमाम है, इमाम ने जब कासिम को आते देखा ना, समझ गए, समझ गए। अब आया, कहा जब इमाम हुसैन ने उनको देखा, आप सिर्फ तसव्वुर कीजिए कि भाई का वो पैगाम जब करबला की सरजमीन पर मिला कि जहां पर भूख और प्यास की शिद्दत, जहां अली अकबर जा चुका होगा, इस आलम में भाई कितना याद आया होगा,
بس تصور کیجئے وہ بھائی جب یاد آیا ہوگا تو کیا کیا یاد آیا ہوگا، مدینہ میں جلا ہوا دروازہ، کوفہ میں بابا کا لاشا، بھائی کے جنازے کے تین، نہ جانے کیا کیا حسین کو یاد آیا۔ حسین نے قاسم کو سینے سے لگایا، سینے مقتل کہتا ہے دونوں نے اتنا گریا کیا، دونوں بے ہوش ہو گئے۔ ہوش میں آیا، قاسم کو اجازت ملی، قاسم تیار ہو گئے۔ بھائی 13 سال کا نازک ہے، ذرا لباس سینے میں نہیں آ سکتا، کلا جو پہنتے تھے وہ بھی نہیں آ سکتی، خوب ایک نازک سا۔ بنی ہاشم کا کہنے والوں نے کہا کہ جب یہ قاسم سوار ہو کر گیا ایسے لگتا تھا کہ کوئی بنی ہاشم کا چراغ جا رہا ہے، ہاں محترم۔ اب قاسم گئے، خوبدار ہے امام حسن کی اولاد ہے، بنی ہاشم ہے، دشمنوں کو جہنم واصل کیا، جب کافیوں کو واصل کر لیا تو اب دشمن نے دشمن نے سازش کی۔ بعض علماء بیان کرتے ہیں کہ کوئی پاؤں کا یا جوتے کا بند ٹوٹا، بیرت نے گوارا نہیں کیا، قاسم جھکے اس کو صحیح کرنے، انہوں نے گرز مارا۔ قاسم کو جب لگا، قاسم سنبھل نہیں پائے، قاسم جب گرے تو اپنے چچا کو یاد کیا، قاسم جب گرے۔ اب بہرحال دشمن نے تلوار سے مارا، کس نے، جب قاسم گرے تو جو جس نے مارا تھا اس نے چاہا کہ میں فوراً گردن کو جدا کروں، لیکن امام حسین تیزی سے پہنچے اور اس لعین کے ہاتھوں کو قلم کر دیا۔ جب اس کے ہاتھ قلم ہوئے نا تو اس نے شور مچایا، بچاؤ مجھے بچاؤ۔ اب جب اس نے مدد مانگی تو مقاتل کہتے ہیں کہ دشمن کے گھوڑے میں ادھر سے ادھر رخ ہو گیا، ادھر کے جاور ادھر، ادھر کے ادھر، اسی اثنا میں نہیں پتا چلا قاسم کے سینوں پر گھوڑوں کی ٹاپوں نے پسلیاں دائیں بائیں کر دیں، بائیں دائیں کر دیں۔ ہاں زادار نے محترم بڑا پرسہ دیا، آپ نے قبول کیا۔ اب جب مولا پہنچے تو مولا کے جملے ہیں مقتل میں، مولا فرماتے ہیں ارے قاسم چچا کے لیے بڑا سخت ہے کہ اس کو تم پکارو اور ہم نہ آ پائے۔ اور قاسم کے بدن کو اٹھایا، سینے سے لگایا، اب پاؤں لکیریں مارتی ہوئی جا رہی ہے۔ آزادارے محترم بس آخری جملہ کہوں گا، آج شبی برآمد نہیں ہو سکتی، کل برآمد ہوگی، خود تصور کر کے رو لیجئے گا۔ اب یہ وہ واحد لاشا ہے کہ جسے جب 10 محرم کو عصر عاشورا گھوڑوں کی نالوں کو دوبارہ تیز کیا گیا نا، تو ایک ماں کو نہ بتایا گیا، کیوں؟ کیونکہ یہ وہ بدن ہے کہ جو 2 دفعہ گھوڑوں کی ٹاپوں سے بابار ہو گیا۔ سارے لوگ مریض ہیں، ڈاکٹر فاروق سجاد مریض ہیں، بہت سارے لوگ، لندن سے لوگوں نے خاص طور پہ میسج دیا ہے کہ جب لوگ گریا کر رہے ہوں ان سے درخواست کریں، بہت سارے لوگ مریض ہیں بیماری وائرس کی وجہ سے۔ پروردگار نے حضرت قاسم کے بدن کا واسطہ شفا کام کر حاصل آتا ہے، پروردگار ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔